Good morning, my dear students, and welcome to today's class. Dear students, I hope that all of you are fit and fine in your homes, and you all are taking care of yourself. Dear students, as we are getting vaccinated day by day, the chances of us meeting very soon are quite high. So, dear students, please encourage people around you to get vaccinated as soon as possible, so that we can meet. Dear students, before I start today's class, I want to remind all of you that you must submit your holidays homework notebook in the school. So please do that if you have not done that already. Dear students, your studies are very important. So with a lot of energy, now once again start focusing on your studies. All right, students. Now let's start today's lesson. In today's class, once again we will be reading the chapter The Little Girl. And who has written the chapter The Little Girl? Catherine Mansfield. Okay, so dear students, this story is about a little girl. The little girl is afraid of her father, because her father is a figure to be feared and respected. The father is just like an ordinary Indian father, because you can see that, you know, in your family as well, the father is highly respected and he is someone from whom you should be afraid. Not to be afraid if you have not done anything wrong, but fathers, they have generally the role of the ones giving the punishment. They are the punishers. Okay, mothers, they are expected to, you know, give love and care, while fathers, they are expected to be a little hard on the children. Okay, so dear students, the little girl here is, what's her name? Please jog your memory. Her name is Kezia. Okay. Now Kezia, she has a certain routine, and she gets happy when her father goes to the office, and she becomes a little scared. Okay, she becomes like a cat on a hot tin roof when her father is there. Okay, she never stutters, she never stammers, but she faces this problem when her father is there. Okay. She is unable to speak words clearly in front of her father. Okay, so students, last we read, we got the information that father's birthday is coming. Okay, and grandmother suggested Kezia to make a pin cushion for her father's birthday. Okay, now let's read forward. So all of you please open chapter number 3 of your main course book and come to page number 34, paragraph number 5. Let's start. Laboriously, with a double cotton, the little girl stitched 3 sides. Laboriously means with a lot of effort. बहुत उसने मेहनत करके जो सिल्क होता है उसकी स्टिच, उसको स्टिच करा उसने 3 साइड से. Okay? 3 साइड से क्यों स्टिच किया? ताकि जो उसका फेस हो वो ओपन रहे और वो उससे कुशन बनाने के लिए उसके अंदर कुछ स्टफ कर सके. बट व्हाट टू फिल इट विद? अब देखो केजीए के सामने क्वेश्चन आ गया ना कि किससे फिल करें उसे. दैट वाज द क्वेश्चन. द ग्रैंडमदर वाज आउट इन द गार्डन एंड शी वांडर्ड इनटू मदर्स बेडरूम टू लुक फॉर स्क्रैप्स. So, supervision के लिए Kezia के कोई था नहीं. Okay, Kezia is a little girl. Okay, उसने खुद से ही decide करें that she would look for something in the house. So, she wandered into her mother's room. Wandered means घूमते. Okay, वो घूमते घूमते वहाँ पर पहुँच गई. On the bed table, she discovered a great many sheets of fine paper.
सो बेड टेबल पे जो बेड के साथ में टेबल होती है उस पे उसने डिस्कवर क्या किया, एक एक बंच था वहां पे शीट्स का, बहुत सारी फाइन शीट्स थी, गुड क्वालिटी की शीट्स थी. ओके शी डिस्कवर्ड दोस, गैदर्ड देम अप, उसने उनको सबको इकट्ठा किया, टोर देम इनटू टाइनी पीसेस, टियर की पास्ट फॉर्म टोर यहां पे यूज हो गया. ओके ध्यान रखना. ओके द रूट वर्ब इज टियर, उसकी पास्ट फॉर्म टोर यूज हुई है. टोर देम इनटू मेनी टाइनी पीसेस, उसने पेपर को बहुत सारे टाइनी पीसेस में टियर किया. एंड स्टब्ड हर केस, जो उसने केस बनाया था, जो उसने फादर के गिफ्ट के लिए जो वो क्वेश्चन बना रही थी उसको उसने स्टक किया. देन सीव्ड अप द फोर्थ साइड, फिर उसने जो उसकी फोर्थ साइड थी उसको सीव अप कर दिया, उसको सील किया. दैट नाइट देयर वाज अ ह्यू एंड क्राई इन द हाउस. नाउ प्लीज सी हियर व्हाट्स द मीनिंग ऑफ ह्यू एंड क्राई, एंग्री प्रोटेस्ट. घर में बहुत ही ज्यादा शोर शराबा होने लगा. ओके बहुत ज्यादा नॉइज होने लगी घर में, कुछ तो हुआ होगा ना, है ना, ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ होगा, राइट? क्योंकि ऐसे भी कोई शोर का मचाएगा नहीं. एंड इट वाज डेफिनेटली नॉट केजिया, छोटे बच्चे टेंटम्स करते हैं, राइट? वो थोड़ा सा आप में से जिसके भी यंगर ब्रदर सिस्टर होंगे आप यू मस्ट बी फैमिलियर विद दैट एक्सपीरियंस. ओके बट हियर देयर वाज अ ह्यूमन क्राई एंड वी डोंट नो हु वाज बिहाइंड इट. इट कैन बी केजी और इट कैन बी द अडल्ट. अगर अडल्ट हुए तो वो सीरियस सिचुएशन होगी. कुछ फादर्स ग्रेट स्पीच फॉर द कोर्ट अथॉरिटी हैड बीन लॉस्ट. सो केजिया के फादर ने बहुत अच्छी स्पीच जो थी कोर्ट अथॉरिटी के लिए, जहाँ पे वो काम करते थे या जो हम पे उनका कुछ बिजनेस का था, उसके लिए उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो उन्होंने स्पीच प्रिपेयर करी थी वो खो गई. रूम्स वर सर्च, सर्वेंट्स क्वेश्चन. सो से उस स्पीच को ढूंढने के लिए रूम्स को सर्च किया गया, राइट? और क्वेश्चन किया गया सर्वेंट्स को. फाइनली मदर केम इनटू केजियास रूम. सो फाइनली क्या हुआ, स्पीच को ढूंढने के लिए कौन आया, मदर आई. केजिया आई सपोज यू डिडंट सी सम पेपर्स ऑन टेबल इन आवर रूम. सो अब मदर पूछ रहे कीजिए, जैसे कीजिए आप, आई सपोज मुझे लगता है कि शायद तुमने मेरी टेबल पे कुछ पेपर्स को रखा हुआ नहीं देखा. ओके मदर इज सेइंग दिस. ओ यस शी सेड आई टोर देम अप फॉर माय सरप्राइज. अब केजिया ने सी हाउ इनोसेंट शी इज, हाउ इनोसेंट शी इज. उसने कोई भी झूठ नहीं बोला, शी इज नॉट लाइंग हियर इन दिस सिचुएशन. मदर ने क्वेश्चन किया कि क्या तुमने टेबल पे पेपर्स को देखा, तो उसने कहा यस मैंने देखा है. एंड शी हैज आल्सो एडमिटेड हियर, उसने खुद से ही एडमिट कर लिया, खुद से ही मान लिया. आई टोल्ड देम अप फॉर माय सरप्राइज, जो मैं सरप्राइज प्लान कर रही हूँ उसके लिए मैंने उन्हें पार्ट दिया. व्हाट स्क्रीम मदर, स्क्रीम मींस चिल्लाई, मदर चिल्लाई. कम स्ट्रेट डाउन टू द डाइनिंग रूम दिस इंस्टेंट. तो मदर ने फिर उस इंस्ट्रक्शन दिया कि स्ट्रेट तुम अभी के अभी ये डाइनिंग रूम की तरफ चलो मेरे साथ. ओके एंड शी वाज ड्रैग्ड डाउन टू वेयर फादर वाज पेसिंग टू एंड फ्रो, हैंड्स बिहाइंड हिज बैक. सो उसको ड्रैग करके उसको जोर से खींचकर लेकर गए, ओके उसे खींचकर लेकर गए कहां पर, जहां पे फादर थे. हु वाज पेसिंग टू एंड फ्रो, पेसिंग मींस ऐसे तेज तेज चलना. Okay, pacing means walk quickly. So, बहुत ही तेज तेज फादर वहां पे to and fro means एक ही जगह पे बार बार इधर उधर इधर उधर वो चल रहे थे. Okay, well he said sharply. Well, so father ने question पूछने की टोन में उन्होंने पूछा क्या हुआ, what is this, क्या है. Mother explained. He stopped and stared at the child. Stared. हमने ये word पहले भी किया था ना. Kezia don't stare like a noun. Stare क्या होता है? दूर कर देखना. Okay?
सो अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखी तो उसको देख लेना, ओके? आई होप ऐसा कोई भी ना हो जिसने फर्स्ट वीडियो नहीं देखी और वो सेकंड वीडियो देख रहा है. इफ यू आर अ डे लेट, इट्स बेटर टू गो बैक टू द फर्स्ट वीडियो एंड देन वॉच दिस वीडियो, ओके? फॉलो द डिसिप्लिन, फॉलो योर क्लासेस सिंसेयरली. बट आई थिंक ऑल ऑफ यू आर गुड चिल्ड्रन, सो आपने फर्स्ट वीडियो देखी होगी. और अगर ये वर्ड्स याद नहीं है देन प्लीज, मैंने यस्टरडे, कल भी जब आपको होमवर्क दिया था तो मैंने कहा था दैट रीड द चैप्टर एंड लुक अप द मीनिंग ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स फ्रॉम द डिक्शनरी. सो अपनी डिक्शनरी को यूज करो, डोंट कीप इट एज अ शोपीस. नाउ कमिंग बैक टू द चैप्टर, डिड यू डू दैट? नो, शी व्हिस्पर्ड. अब फादर के सामने केजिया, शी इज डिनाइंग. व्हाई? बिकॉज डेफिनेटली शी इज अफ्रेड ऑफ हर फादर. ये जो आंसर मदर के सामने उसने यस कहा, और अब फादर के सामने वो क्या कहेगी? नो. मदर गो अप टू हर रूम एंड फेच डाउन द डैम थिंग. सी दैट द चाइल्ड इज पुट टू बेड दिस इंस्टेंट. सो अब जो फादर है वो अपनी मदर से कह रहे हैं दैट गो टू केजिया रूम एंड फेच डाउन द डैम थिंग. जो वो क्वेश्चन उसने बनाया है, डैम थिंग मीन, फेच मीन्स लेकर आओ, डैम मीन्स जो वो खराब चीज है उसको, ओके? उसको लेकर आओ, ओके? ब्रिंग द डैम थिंग एंड मेक श्योर द चाइल्ड इज पुट टू द बेड. उसको, बच्चे को सुला दो, ओके? Who is the child? Kezia. Crying too much to explain, she lay in the shadowed room watching the evening light make a sad little pattern on the floor. So, Kezia, she was crying too much to explain. वो अपनी बात को explain ही नहीं कर पाई थी, इतना ज़्यादा वो रो रही थी. And जो उसके room था उसमें, जो उसके shadowed room था उसमें जहाँ पे छाया गिर रही थी, क्योंकि वहाँ से moonlight की वजह से shadow create हो रही थी. और वो शैडो कैसे सैड पैटर्न क्रिएट कर रहे थे ऑन द फ्लोर, ओके? सो वो उस रूम में जाकर लेटे, शी लाइट द. देन फादर केम इनटू द रूम विद अ रूलर इन हिज हैंड्स. फादर एक रूलर लेके आते, रूलर क्या होता है, स्टिक होती है, ओके? जिसे पनिशमेंट के लिए यूज किया जाता है, किया जाता है, ओके? सो आई होप नो वन इज फैमिलियर विद दैट, ओके? Because you people are not punished like that. I hope you are very nice and disciplined children. But here in this instant, Kezia ke liye father wo ruler leke uske room mein aate hain. I am going to beat you for this, he said. So father kya kehte hain, I will beat you for this, I will punish you for this. Oh no no, she screamed, hiding under the bed clothes. So Kezia, she is afraid, she screamed, उसने कहा जोर से चिल्लाई, वो no, and she hid under the bed clothes. जो बेड के ऊपर कपड़े रखे होते हैं जो ओढ़ने के लिए होते हैं, ओके? उसके अंदर वो छुपने की कोशिश करी उसने. He pulled them aside. Father obviously उन्होंने एक ही बारी में उन कपड़ों को हटा. Sit up, he ordered, and hold out your hands. The father ने instruction क्या दिया? Sit up and hold out your hands. अपने जो हाथ है वो आगे करो. You must be taught once and for all. Once and for all means finally. एक बारी में के लिए ही तुम्हें समझा देते हैं. You must be taught once and for all not to touch what does not belong to you. अब फादर उसे डिसिप्लिन कर रहे हैं, फादर उसे लेसन दे रहे हैं कि मैं तुम्हें एक बारी के लिए समझा देता हूँ that you must not touch what does not belong to you. जो तुम्हारा नहीं है तुम्हें उसे हाथ नहीं लगाना चाहिए. But it was for your birthday. अब Kezia यहाँ पे explain कर रही है that उसने जो किया वो क्यों किया, because it was for father's birthday. Down came the ruler on her little pink palms. So father ने क्या किया, उसे struck किया, ऐसे ऊपर से नीचे ruler आया. Hours later, when grandmother had wrapped her in a shawl and rocked her in the rocking chair, the child clung to her soft body. So, काफी देर, घंटों बाद, grandmother ने उसको क्या किया?
एक शॉल में रैप कर दिया, ओके, और जो रॉकिंग चेयर होती है जो ऐसे ऐसे हिलती रहती है, ओके, वो जो हिलने वाली चेयर होती है उसमें जब वो केजिया को हिला रही थी, वो जो चाइल्ड था केजिया जो थी वो शी क्लंग, क्लंग मीन्स वो चिपक गई थी किसके साथ, ग्रैंड मदर की बॉडी के साथ, बिकॉज उसे कंफर्ट फील हो रहा था उस टाइम पर, ओके, शी वॉन्ट शी नीडेड सम कंफर्ट, और उसे वो कंफर्ट कहाँ से मिल रहा था, ग्रैंड मदर से मिल रहा था। व्हाट डिड गॉड मेक फादर्स फॉर, शी सॉ, ओके, सो उसने सिसकी भरते, सॉ मीन्स क्राइड, उसने सिसकी लेते हुए कहा, व्हाट डिड गॉड मेक फादर्स फॉर, गॉड ने फादर्स क्यों बनाए, ओके, उसने एग्जिस्टेंस ही क्वेश्चन कर दी फादर्स की, बिकॉज शी इज वेरी बैडली हर्ट, वो एक इमोशनल लेवल पे हर्ट हुई है, ओके, वो एक फिजिकल लेवल तो बाद में है कि उसको वो जो रूलर लगा उसे उसकी वजह से वो फिजिकली उसने पेन एक्सपीरियंस किया, वो इमोशनली बहुत हर्ट हुई है कि वो क्वेश्चन करे कि फादर्स ही क्यों बनाए गॉड ने, ओके। प्लीज नोटिस हियर दैट इन योर बुक द जी ऑफ गॉड इज कैपिटल, ओके, वाई, बिकॉज वी अज्यूम दैट गॉड इज अ प्रॉपर नाउन, इसीलिए कैपिटल है, कीप दैट इन माइंड। हेयर इज अ क्लीन हैंकी डार्लिंग, ब्लो योर नोज, अब ग्रैंड मदर उसको एक क्लीन हैंकी देते हैं, शी इज आस्किंग टू ब्लो हर नोज, कि अपनी नोज क्लीन करो बाई ब्लोइंग इन टू द हैंकी। गो टू स्लीप पेट, यू विल फॉरगेट ऑल अबाउट इट इन द मॉर्निंग, तो उसको कहते हैं जो तुम मेरी प्यारी हो, यू आर माई पेट, ओके, सो तुम इसके बारे में सब कुछ भूल जाओगी मॉर्निंग में, ओके, यू विल फॉरगेट इट, गो टू स्लीप। आई ट्राई टू एक्सप्लेन टू फादर बट ही वॉज टू अपसेट टू लिसन टू नाइट, ग्रैंड मदर अब अपनी सिचुएशन बताने की, मैंने फादर को समझाने की कोशिश करी, ओके, आई ट्राई टू एक्सप्लेन टू फादर बट ही वॉज टू अपसेट टू लिसन, फादर सुनना ही नहीं चाहते, बट द चाइल्ड नेवर फॉरगॉट, ओके, जो केजिया थी वो भूली नहीं, नेक्स्ट टाइम शी सॉ हिम शी क्विकली पुट बोथ हैंड्स बिहाइंड हर बैक एंड अ रेड कलर फ्लू इनटू हर चीक्स, तो जैसे उसने फादर को देखा नेक्स्ट टाइम सो उसके फेस में ब्लड आ गया, रेड कलर फ्लू आ गया, क्योंकि वो कंसर्न कॉन्शियस इतनी ज़्यादा हो गई थी उस टाइम पर, ओके, फादर को देखकर कॉन्शियस हो गई थी और उसे लगा कि वो मुझे पनिश करेगी, तो उसने अपने हाथ ऐसे पीछे कर दिया, ओके। द मैकडोनल्ड्स लिव्ड नेक्स्ट डोर, दे हैड 5 चिल्ड्रन, अब एक और फैमिली के बारे में बात हो रही है, अभी तक हम केजे की फैमिली को जान रहे थे, अब नेक्स्ट फैमिली है मैकडोनल्ड्स, ओके। लुकिंग थ्रू अ गैप इन द फेंस द लिटिल गर्ल सॉ देम प्लेइंग टैग इन द इवनिंग, फेंस क्या होता है, जो बाड़ होती है, जो एक गैप, एक जो बाउंड्री हम जिसे कहते हैं, ओके, जो बाउंड्री होती है वो वहाँ पे लगा हुआ था, ओके, वो बनी हुई थी वहाँ पे, और वो फेंस में से उस बाउंड्री के थ्रू वो देख रही थी, दैट दे वर प्लेइंग अ गेम ऑफ टैग, व्हाट इज टैग, अ गेम ऑफ रन एंड टच, ओके, उसमें जिसमें पक से हम पकड़म पकड़ाई भी कहते हैं ना, दैट्स टैग, कि जिसको टच हुआ फिर उसे सबको पकड़ना है। Looking through a gap in the fence, the little girl saw them playing tag in the evening. The father with the baby mom on his shoulders. So, अब वहाँ पे भी एक फादर है, जैसे केजिया के एक फादर है, वैसे वहाँ पर भी मैकडोनल्ड्स फैमिली में एक फादर है, और उनके शोल्डर पे कौन है, लिटिल बेबी माम, ओके, टू लिटिल गर्ल्स हैंगिंग ऑन टू हिज कोट पॉकेट्स रैन राउंड एंड राउंड द फ्लावर बेड्स शेकिंग विद लाफ्टर, सो अब जो मिस्टर मैकडॉनल्ड है उनके, उन्होंने कोट पहना हुआ है, ओके, और एक चीज प्लीज कीप दैट इन माइंड, जो इंग्लिशमैन होते हैं उनका कोट जो होता है वो नी लेंथ तक का होता है, ओके, वो वाला कोट नहीं होता जो हम जिसे वेस्ट कहते हैं, उसको वो कहते हैं जैकेट, ओके, उसके लिए अलग वर्ड है, जैकेट बोलते हैं उसे, और नी लेंथ तक का उनका कोट होता है जो उनको बिल्कुल कवर कर लेता है, ऑलमोस्ट कवर ही कर लेता है वो। So two little girls they were hanging on the coat pockets
एंड दे वर रनिंग राउंड द फ्लावर बेड्स, जो फूलों की वहां पे क्या थी कि चारों तरफ वो भाग रहे थे. वंस शी सॉ द बॉयज टर्न द होज ऑन हिम, एक बार उसने देखा द बॉयज दे टर्न द होज ऑन हिम. होज मींस पानी का जो पाइप होता है उसको उन्होंने ऑन कर दिया किसके ऊपर, मिस्टर मैकडॉनल्ड के ऊपर. And he tried to catch them laughing all the time. अब मिस्टर मैकडॉनल्ड ने क्या किया, कोशिश करी उन्हें कैच करने के, वो हंस रहे सारा तरह. Then it was she decided there were different sorts of father. Very important thing here. पहले उसने सिर्फ क्वेश्चन किया था कि what did God mean father's role. अब उसने क्या डिसाइड कर लिया, उसने ओपिनियन फॉर्म कर लिया है that there were different sorts of fathers. Sorts means types, different types के father होते हैं. जैसे उसके father strength है मिस्टर मैकडॉनल्ड, कैसे हैं, pleasant personality. Suddenly one day mother became ill and she and grandmother went to hospital. So एक दिन क्या हुआ that her mother she became ill and mother and grandmother they both went to the hospital. Okay, so dear students, today we will be reading till here only. Now what you have to do, you have to read this chapter and look up the meaning of difficult words from the dictionary. Vocabulary building bahut important hai, please make sure that all of you do it. And if you have any doubts in today's lesson, then ask in Kaizala group or give me a call or send me a message on WhatsApp. Okay, so dear students, please make sure you don't have any doubts, and that's it for today. Thank you and have a nice day.